इधर आओ जल्दी। क्या हो गया भाई, क्या हो गया? दिखाती हूँ। ये देखो कमाल की चीज, आपको बोला था मैंने ये कुछ मंगाया है हाँ। सामान वॉशिंग मशीन के लिए, टेस्टिंग कर रही क्या हूँ। है ये? ये क्या करता है, ये सारा डस्ट कलेक्ट कर लेता है। ये देखो फाइनली एंड ये टेस्ट में पास हो गया। तो इतना बड़े सारा बड़े कचरा, आइटम भी कर लेगा क्या? बड़े आइटम मतलब क्या, कचरा कलेक्ट सिक्का करेगा? विक्का अगर है तो? नहीं, सिक्का विक्का नहीं करेगा, जो कचरा होता है फ्लोट जो अच्छा, करता है, ओके फ्लोटिंग ओके वाली ओके। चीजें कलेक्ट करेगा। ये देखो 4 पैक में आते हैं, बहुत सस्ता है, मैंने मीशो से मंगाया है भाई। ये देखो सारा डस्ट कलेक्ट कर लिया। सही है यार, सही कपड़े है। अब साफ रहेंगे, जो अपने डस्ट लग जाती है ना वो सब साफ रहेंगे। हाँ सही है, सही है।